अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हमारे पास ये ईयरबड्स आए हैं जिसका नाम है वायरलेस ब्लूटूथ ईयरबड्स। मॉडल है F9। इसका मसला ये है कि ये चार्जिंग नहीं करता। आज हम आपको ये बनाकर दिखाएंगे भी ये कैसे बनता है। ठीक है, सबसे पहले हम इसकी ये निकाल के इधर रख देंगे एक साइड पर। इसको यहाँ से एहतियात के साथ खोलेंगे। ठीक है दोस्तों, इसके लॉक होते हैं, सिर्फ कोई पेच वगैरह इसको नहीं लगा हुआ होता। ठीक है दोस्तों, ये आसानी के साथ इस तरह आपने खोल लेनी है। और सबसे पहले इसके आपने बैटरी के टांके रिमूव कर लेने हैं। गाइस, अब हम इसे चार्जिंग पे लगा के चेक करते हैं। ये देखें, ये चार्ज हो रही है। ठीक है, अब हम इसको ये लगाते हैं। ये देखें गाइस, ठीक है।